हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे न्यू जियो फ़ोन की अनबॉक्सिंग में कर रहा हूँ। इसमें बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे कि आप देख सकते हैं माई जियो, जियो शेयर, जियो म्यूज़िक, जियो सिनेमा, जियो टीवी, जियो गेम्स और बहुत कुछ। और ये यहाँ पे एक बेहतरीन स्पेसिफिकेशंस के साथ आया है ये जियो फ़ोन। और जिसका प्लेटफॉर्म है काइस्को, जिसका ऑपरेटिंग सिस्टम है ये काइस्को। और बहुत ही अच्छा फ़ोन है। यहाँ पे मैंने फ़ोन निकाला और अब मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा। और यहाँ पे मैंने फ़ोन चालू करा है। ये आज 24 नवंबर है। और ये फ़ोन के यहाँ पे अलर्ट जैसे डाउनलोड्स होते हैं उधर वगैरह सब कुछ आते हैं यहाँ पे। यहाँ से कॉल लग जाएगा, ये सारी चीज़ें अवेलेबल है यहाँ पे। यहाँ पे हम जाते हैं सबसे पहले जियो, माई जियो ऐप पे। माई जियो के अंदर जैसे ही हम जाएंगे वैसे ही हमें कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि ये माई जियो इंडिया का स्मार्टफोन सबसे बढ़िया, इंट्रोड्यूसिंग इंडिया का स्मार्टफोन जियो फ़ोन। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 153 वाला जो नेट है जो जियो फ़ोन के लिए अवेलेबल है, केवल वो इसमें करवाया हुआ है अभी। यहाँ से मेनू खोला हमने। यहाँ से अपन देख सकते हैं कि कितने कितने मिलता है। ये 512 MB पर डे मिलता है और 300 मैसेजेस पर डे मिलता है इसमें। ये 153 का ऑफर है ये। बेहतरीन मोबाइल है, घुमा फिरा के जो कुछ भी बोलो। ये जियो टीवी मैंने सोचा नहीं था जियो टीवी इतनी परफेक्ट चलेंगी, पर लाजवाब चल रही है इसमें जियो टीवी। आप भी देखिए, यहाँ पे मैंने 9 XM चलाया और देखिए कितनी जल्दी लोड होगा, देखना। एक नॉर्मल बफरिंग ही है कहने के लिए ये। और ये चालू हो गए यहाँ पे चैनल, बहुत अच्छा। यहाँ पे मैं दूसरा चैनल भी चला के बताता हूँ आपको। ये मैंने न्यूज़ चलाई है अब यहाँ पे। ये देखिए कितनी जल्दी बफर हुआ, मतलब कितनी जल्दी चल रहा है, कितनी स्पीड तेज़ है इस मोबाइल की। बहुत ही अच्छा मोबाइल मेरे नज़रिए में। 1500 में कोई घाटा नहीं है। और अगर 3 साल चलाओगे तो पैसे पूरे के पूरे आपको वापस भी मिल जाएंगे। बेहतरीन मोबाइल है। ये अब मैं बैग जा रहा हूँ और अब ये दूसरी चीज़ें भी देखेंगे अपन इसमें, जैसे कि जियो सिनेमा। लाजवाब लाजवाब क्या, बहुत ही बेहतरीन। मतलब जियो सिनेमा तक चल रहा है इसके अंदर, वो भी मैं अभी एक कहानी पिक्चर चला के बताता हूँ आपको इसमें। ये कहानी पिक्चर में चला रहा हूँ, आप देखना कितनी जल्दी बफर होगी। मतलब कितने ये सारे ऑप्शन जो दिए रहते हैं कि किसे वॉल्यूम बढ़ेंगी और बाकी सब ऑप्शन। यहाँ पे देखिए, अब ये कहानी पिक्चर मैंने चालू करी और देखिए चालू भी हो गई। अब मैं इसे फॉरवर्ड कर रहा हूँ ताकि आपको समझ ना आए कि किस तरीके से चल रही है। ये आगे वाले बटन से फॉरवर्ड होगी, नीचे वाले बटन से मैं फॉरवर्ड कर रहा हूँ इसे। और ये हो गई फॉरवर्ड और ये पिक्चर चालू। मतलब पैसा वसूल मोबाइल है ये। अब देखो मैं कुछ और भी ऑप्शन दिखाऊंगा इसके, जैसे कि इसमें जियो सिनेमा के अलावा जियो म्यूजिक, जियो एक्सप्रेस और काफ़ी कुछ है इस मोबाइल में। अब मैं आपको जियो म्यूजिक चला के बता रहा हूँ। इसमें अभी जो ट्रेंडिंग पे गाना चल रहा है, स्वैग से स्वागत करेंगे वो वाला चला के दिखाता हूँ। ये गाना चालू हो गया। यहाँ पे और बहुत सारे ढेर सारे ऑप्शन है। लैंग्वेज चेंज कर सकते हो, लैंग्वेज का प्रेफरेंस कर सकते हो, आपकी पूरी प्लेलिस्ट बना सकते हो कि आपको कौन सा गाना सुनना है। और बेहतरीन है बाकी सब। यहाँ से ये डिस्प्ले गाना बजते समय। हाँ, इसकी बैटरी भी लो हो रही है पर अच्छा है बैटरी बैकअप ऑल ओवर तो। अब इसमें अपन और कुछ भी देखेंगे मोबाइल में और क्या क्या ऑप्शन है। और सबसे बढ़िया वाला ऑप्शन तो ये है, बीच में प्रेस करके रखता हूँ मिडिल बटन को और ये आ जाता है स्पीक नाउ। इधर कुछ भी स्पीक करो और एक्यूरेट रिजल्ट ये गूगल पर सर्च कर देता है। बहुत ही बेहतरीन है ये तो ऑप्शन। मतलब इस तरीके के मोबाइल में 1500 रुपये में आपको साउंड भी दे रहा है तो काफ़ी अच्छा है। ये नेटफ्लिक्स